के बारिश से हमारे नदी को देखिए कितना भर चुका है, इतना पानी बढ़ रहा है कि ताकि फ्लड की सिचुएशन आने वाली है। यही आपको अपडेट देना था, तो यही मैं अपडेट दिखा रही हूँ। देखिए कितना पानी भर चुका है, मतलब गले तक भर चुका है। ये नदी का जो साइड है वो सब भर चुका है। बराकबली नदी है ये, देख लीजिए। देखिए किसी का नाव बह कर आ रहा है, तो ये देख लीजिए और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और हमारा प्रॉब्लम को सभी को बताइए।